दोस्तों यह लड़का अपने गधे को लेकर आसमान में उड़ जाता है। तभी इस लड़के को आसमान से नीचे एक दूध वाला दिखाई देता है जो अपने दूध में बहुत ज्यादा पानी मिला रहा होता है। फिर यह लड़का इस दूध वाले के घर में चला आता है और यह दूध वाला जैसे ही और भी पानी ले आने के लिए जाता है तभी यह लड़का यहाँ आकर यह सारा दूध अपने गधे को पिला देता है। तभी ये दूध वाला यहाँ आकर सब कुछ देखता है और उसे गधे वाले को गाली देने लगता है। तो ये गधा वाला अपने गधे को लेकर आसमान में उड़ जाता है। फिर आगे क्या हुआ उसे देखने से पहले हनुमान जी के नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर आगे ये लड़का जैसे ही अपने गधे को यहाँ बांधकर उसके लिए खाना लाने के लिए चला जाता है तभी ये दोनों चोर आकर इस गधे को चुराने लगता है।